saw the city passing by my window. Was in the crowd but I felt so alone. सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग एंड हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल। तो अभी हम लोग ऋषिकेश में हैं और कल हमें आते आते काफ़ी लेट हो गया था और हम लोग लगभग रात में 12 बजे पहुंचे थे और रास्ते का थोड़ा बहुत वीडियो बनाया हूं, तो आप वो देख लो पहले। उसके बाद हम लोग आज ऋषिकेश घूमेंगे, तो यहाँ का जितना भी व्यू होगा और जितना भी मेरे से बन पाएगा ये सब मैं कवर करूँगा। और जहाँ पे भी मैं रुक रखा हूँ यहाँ पे आप देख सकते हो, बहुत प्यारा लोकेशन है। और बस अभी थोड़ी देर में हम लोग निकलेंगे और घूमेंगे ऋषिकेश में, देखते हैं और क्या क्या कहाँ जा पाते हैं, क्योंकि ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका है। क्योंकि हम लोग रात में पार्टी वार्टी करने के बाद काफ़ी लेट से सोया था सब और उठते उठते 11 बज गए हैं। तो अभी शायद 1 या 1:30 बज रहे हैं। तो अब हम लोग निकलेंगे घूमने। तो आज देखते हैं क्या क्या हो पाता है ऋषिकेश में, क्या क्या हम लोग शूट करेंगे और जितना भी देखेंगे, जितना जहाँ जाएंगे वहाँ आपको लेके चलेंगे। तो चलते हैं। The cold around me. I heard you say that everything is alright, but how did you know how I felt? You saw right through me that day. I was lost in space, but you pulled me down and wiped away those cloudy thoughts. I could see the sky when you were close to me. I can't believe what you brought. निकले तो थे हम घूमने और आधे से ज़्यादा बंदे को पता नहीं जा कहाँ रहे हैं। मुझे भी नहीं था और मैंने जानने का ख्याल भी नहीं लाया अपने दिमाग में, क्योंकि जब मैं एक बार पहाड़ों में आता हूँ मुझे कुछ समझ नहीं आता मैं जा किधर रहा हूँ, कर क्या रहा हूँ। बस मन करता है रास्ते के साथ चलता जाऊँ। How you got me off the battleground. How you got me off the battleground. गाइस, अभी हम लोग आ गए हैं श्री भूतनाथ महादेव के मंदिर में और यहाँ से जो नज़ारे हैं क्या बताऊँ, ऑसम है। और मेरे को तो नहीं पता कि किधर से आया हूँ मैं और रास्ते का, लेकिन सारा वीडियो बनाया हूँ, तो आप वीडियो तो देखे ही होगे। और अभी बस जस्ट मैं मंदिर के ऊपर से थोड़ी देर में ड्रोन शॉट्स लूँगा, तो वो भी आप देखना, बताना कैसा था ड्रोन शॉट्स। और काफ़ी लेट हो गया, काफ़ी शाम हो गया, तो मे भी हम लोग अब घर जाएं और नहीं तो फिर अगर कहीं और जाएंगे तो वहाँ का भी वीडियो बनाएंगे, लेकिन दिखाएंगे ज़रूर सब चीज़ आपको। और अभी मैं सिर्फ अकेला साइड में आया हूँ और मेरे साथ एक फ्रेंड है मेरा, और आसपास का नज़ारा बहुत ही प्यारा है, बहुत प्यारा। मेरे चारों तरफ पहाड़ है। हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगा यहाँ पे आने में, तकरीबन मुश्किल से 45 मिनट या फिर 1 घंटे लगे होंगे। और लेकिन जब यहाँ पे पहुँच के देखा तो क्या मतलब नज़ारे हैं। और अभी जस्ट ड्रोन शॉट्स लूँगा और ड्रोन शॉट्स भी बहुत अमेजिंग आएंगे। और अमेजिंग आएंगे इसलिए बिकॉज क्योंकि आज फर्स्ट टाइम मैं पहाड़ों में ड्रोन शॉट्स लेने जा रहा हूँ। क्योंकि और मैं बहुत मतलब जब से ड्रोन लिया ना तब से मतलब मैं सोच रहा था कि कभी पहाड़ में जाके ड्रोन उड़ाऊंगा तो कैसा, मतलब इमेजिन करके ही अच्छा लग रहा था। और मैंने अभी ये वाइड एंगल लेंस भी लिया है, तो इसका भी प्रॉपर टेस्ट हो रहा है। तो अब देखो आप ड्रोन शॉट्स एंजॉय करो। I saw the city passing by my window. Was in the crowd but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb, a tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew that we'd end up. You took it, you took it, took away my loneliness. Oh, I know it, I know it. You're making me wholehearted. Together, together,
अब यहाँ मेरी हो गई थी बैटरी डेड DSLR की, पर कोई बात नहीं, गोप्रो और ड्रोन की एक्स्ट्रा बैटरी थी मेरे पास। तो यहाँ से हम गए जहाँ राफ्टिंग हो रही थी, पर पहुँचते पहुँचते बहुत शाम हो चुकी थी, पर इतनी भी शाम नहीं हुई थी जो मैं ड्रोन ना उड़ा सकूं। और वहाँ का जो फुटेज आया ना, आप खुद देखना। और बस यही नहीं, हम लोग अंधेरा होते तक में आधा ऋषिकेश घूम चुके थे। The sky when you were close to me, I can't believe what you brought. You took it, you took away my loneliness. Oh, I know it, I know it. You're making me wholehearted. Together is always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted. You're making me wholehearted. I will always remember it. How you turned everything around. I will always remember it. How you got me off the battleground. How you got me off the battleground. Yeah. You took it, took away my loneliness. Oh, I know it, I know it. You're making me wholehearted. Together. अंधेरा तो हो चुका था और हमें एक और जगह जाना था, वो था लक्ष्मण झूला। तो मार्केट के रास्ते पहुंचे लक्ष्मण झूला, और पहुंच के जो मैंने देखा, मेरे पास कोई वर्ड नहीं। आप देखो। और हाँ, अगर आप हमारा वीडियो यहाँ तक देखे हो ना, तो बिना लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब किए हुए मत जाना।